हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर रित शुक्ला प्राइवी आईवीएफ कानपुर में एम्ब्रोलॉजिस्ट हूँ। अपनी सीरीज आईवीएफ से जुड़ी गलत धारणाओं में ये मेरा दूसरा वीडियो है। इसमें मैं बात करूँगा, कई लोग ये बोलते हैं कि अगर कफ यानी खांसी की दवाई आप खाते हो तो उससे आपको प्रेगनेंसी आ सकती है। बेसिकली वो लोग इसका एक साइंटिफिक प्रूफ भी देते हैं। जैसे कफ की अगर मेडिसिन खाते हैं, जैसे खांसी आपको आ रही है और आपने कोई ऐसा सिरप वगैरह पिया है, तो उसमें ना एक इंग्रेडिएंट होता है जिसको गुआफेंसिन बोलते हैं। गुआफेंसिन के लिए कहा जाता है कि ये बच्चेदानी के अंदर जो म्यूकस होता है उसको पतला करता है। म्यूकस के पतला करने से स्पर्म को ऊपर चढ़ने का रास्ता थोड़ा साफ हो जाता है। ये वो साइंटिफिक रीजन देते हैं। बट इस बारे में कोई भी इस तरह की रिसर्च नहीं है कि गुआफेंसिन का इफेक्ट कोई सर्वाइकल म्यूकस पे होता है। तो मेरे हिसाब से ये पूरी तरह से एक मिथ है। तो जो लोग ये बोलते हैं कि अरे यार खांसी की दवाई खा लो कुछ दिन तक, उससे तुम्हारा सक्सेस का चांसेस बढ़ जाएगा, जो क्योंकि नेचुरल प्रेगनेंसी से, क्योंकि तुम्हारा इसका जो सर्वाइकल म्यूकस थिन हो जाएगा, स्पर्म को ऊपर जाने का रास्ता साफ हो जाता है और वो आसानी से एग तक पहुंच जाता है, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर का पहुंच जाता है। तो दोस्तों बिल्कुल क्लियर कर रहा हूँ मैं कि गुआफेंसिन या कफ मेडिसिन के किसी भी इंग्रेडिएंट की इनफर्टिलिटी में या निसंतानता में या प्रेगनेंसी में ऐसी कोई भी स्टडी नहीं हुई है जिससे ये प्रूफ किया जा सके कि कफ मेडिसिन से हमको बच्चा होने में आसानी होती है। तो ये दूसरी गलत धारणा है जिसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। बहुत ही कॉमन से टॉपिक उठाऊंगा। बड़ी छोटी छोटी सी प्रॉब्लम्स होती हैं। कई बार आपको इस दिमाग में आता है कि ऐसा कर देते हैं, करने में नुकसान क्या है। तो दोस्तों हाँ, शॉर्ट टर्म में कोई नुकसान नहीं होता, बट लोग कहते हैं, हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि लॉन्ग टर्म में कोई भी आदत एक दिन आपको नुकसान की तरफ ही ले जाती है, चाहे वो छोटी सी चाय पीने की आदत क्यों ना हो। एनीवे, तो अगर मुझसे इस बारे में कोई बात करनी है तो आप 8417084446 पर मुझे फ़ोन पे बात कर सकते हो। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग मी एंड कीप वॉचिंग मी बिकॉज आई एम कमिंग विद द थर्ड मिथ, तीसरी गलत धारणा जो आईवीएफ या संतानता से रिलेटेड है, अगले वीडियो में।